हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इनटू माय चैनल शाम की रसोई। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ विंटर स्पेशल चाय का मसाला। तो फ्रेंड जो चाय के दीवाने हैं उनके लिए तो मैं आज स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ। तो चाय तो खैर सबको ही पसंद आती है। तो ये जो चाय का मसाला मैं आपको बताऊँगी ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। और एक बार आप मेरे मेजरमेंट के अकॉर्डिंग अगर इस चाय के मसाले को बना लेंगे तो बार बार इसी तरह से चाय का मसाला बनाना चाहेंगे। तो ये जो होटलों में मिलती है स्पेशल कड़क मसालादार चाय मिलती है जो कि स्पेशल मेनू में मेंशन होती है, तो वही वाली चाय का मसाला मैं आपके लिए आज लेके आई हूँ। ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है और चाय के टेस्ट को बहुत निखार कर लाता है। तो आज आप भी आज मेरे साथ बनाना चाहेंगे चाय का ये मसाला। तो देखिए फ्रेंड, अब हम बनाते हैं स्पेशल टी मसाला। उसके लिए जो मैंने सामान लिया है वो इस प्रकार है, वो आप देखिए। आप स्पेशल क्वांटिटी का बिल्कुल ध्यान रखें, जिस अकॉर्डिंग मैं बताऊंगी उसी अकॉर्डिंग आप ये सारा सामान लें। तो देखिए मैंने ये 20 ग्राम हरी इलायची ले ली है और मैंने ये हरी सौंफ ली है, साबुत सौंफ है ये मैंने 10 ग्राम ली है। और ये मैंने दालचीनी ली है, दालचीनी को मैंने ये गोल होती है इसको मैंने काट ली, बीच में से तोड़ लिया है, ये मैंने 10 ग्राम ली है। तो अब मैंने ये काली मिर्च ली है फ्रेंड, काली मिर्च मैंने ये 10 ग्राम ही ली है। अगर आप थोड़ी कम तीखी पसंद करते तो आप 5 ग्राम भी ले सकते हैं। और ये मैंने जो बड़ी काली इलायची आती है ना वो ली है, वो मैंने 5 ली है। तो देखिए इस तरह की आती है जो इलायची मैंने इसको कूट के इसके अंदर के ये जो बीज है ना, दाने होते हैं जो वही निकाले हैं, बाहर का छिलका आप इसमें यूज ना करें। और ये मैंने सौंठ ली है, ये सूखी अदरक को सुखाकर तैयार की जाती है, ये मैंने 15 ग्राम के करीब ली है। तो इनको मैंने अच्छी तरह से थोड़ा सा क्रश कर लिया है, नहीं तो इससे हमारी मिक्सी ख़राब हो सकती है। तो इसे भी आप भी इसी तरह से इनको क्रश कर ले, क्योंकि ये बहुत हार्ड होती है। और मैंने अब ये 5 ग्राम लौंग ले ली है, ये मैंने 15 ग्राम मुलहठी ली है। तो फ्रेंड ये भी गोल होती है, इनको भी मैंने अच्छी तरह से थोड़ा क्रश कर लिया है। इसी तरह से आप क्रश कर ले, क्योंकि ये बहुत हार्ड होती है, अगर हम मिक्सी में चलाएंगे तो मिक्सी को ख़राब भी कर सकती है। और ये मैंने जो तुलसा जी होती है ना, उनके ये जो मंजरी होती है जो इनकी वो ली है। तो इनको सुखा के मैंने इनको ले लिया। अगर ये ना हो तो आप तुलसा के पत्ते भी ले सकते हैं। तो जो जो मैंने आपको ये इंग्रेडिएंट्स बताए हैं आप इसी अकॉर्डिंग ले। तो मैंने ये पैन रख लिया है, बिल्कुल लो गैस पे मैंने ये पैन रखा हुआ है। अब मैं इसमें ये सारे सामान डालूँगी। ये मैंने इसमें हरी इलायची डाल दी है। अब मैं ये सौंठ भी इसमें डाल लूँगी, काली मिर्च ऐड कर लें। तो इसी तरह से एक एक करके मैं ये सारी सामान इसमें डाल लूँगी। इलायची के बीज भी डाल लिए हैं, दालचीनी ऐड कर ली है, लौंग। तो इसी तरह से फ्रेंड एक एक करके आप सारे सामान को इसमें ऐड कर लें। तो मैंने ये सौंफ को भी इसमें ऐड कर दिया है। गैस को लो ही रखा हुआ है, तो लो गैस पर ही हमें इसे भूनना है। तो फ्रेंड इसे हमें लगातार चलाते रहना है, चलाते ही हुए ही हमें इसे बिल्कुल लो गैस पर ही भूनना है। गैस को तेज़ नहीं करें, नहीं तो ये हमारे मसाले जल जाते हैं। तो इनको भूनते हुए बड़ी अच्छी खुशबू आ जाती है और इनका थोड़ा कलर भी चेंज हो जाता है। ये करीब 5 या 6 मिनट के करीब ये आराम से तैयार हो जाते हैं। तो इसे लगातार चलाते हुए लो गैस पर आप इसे फ्रेंड भून लें। तो इसी तरह से आप जैसे मैंने आपको बताया इस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आप चाय का मसाला बनाएंगे तो आपका चाय का मसाला बहुत ज़बरदस्त बनेगा। और कोई भी आपके घर में कोई गेस्ट भी आएगा, वो भी अगर इसको चाय को पिएगा तो आप वो भी कहेगा कि ये बहुत ही टेस्टी चाय बनी है। तो देखिए 3 मिनट के करीब हो गया है। तो अब देखिए फ्रेंड ये थोड़ा थोड़ा सा अब ये भून गया है। बस इसी तरह से हमें इसे भूनना है। मुझे करीब 5 मिनट के करीब टाइम लगा है। तो 5 मिनट में ये बिल्कुल अच्छी तरह से कलर इसका थोड़ा चेंज हो गया है और ये हमारा तैयार हो गया है। तो मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब ये जो मैंने मुलहठी ली थी ना, इसको भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो गैस को मैंने पहले बंद कर दिया है, उसके बाद ही हमें ये मुलहठी इसमें ऐड करनी है। मुलहठी को डालकर इसे मिक्स कर लिया है। और जो तुलसा जी के जो ये लिए थे, तुलसा जी की मंजरी, ये भी मैंने इसमें डाल दी है। अगर आपके पास ये मंजरी ना हो तो आप 10-12 तुलसा के पत्ते भी सुखाकर
इसमें ऐड कर सकते हैं। तो गैस को मैंने बिल्कुल बंद ही किया हुआ है। इनको हमें भूनना नहीं है, इनको इतना चलाना जिससे इनका मॉइस्चर, जो इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर रहता है तुलसा में और इसमें मुलैठी में, वो ख़त्म हो जाए। तो इसी तरह से हम इन्हें बस चला लेना जिससे हमारा ये ठंडा हो जाए। तो अब मैं इसे एक बाउल में सारे इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड अगर आप मेरी वीडियो पर नए आए हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें फ्रेंड। तो इसे देखिए, इसे हिला के हम इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे। तो देखिए हाथ लगा के देख लेते हैं, ये ठंडा हो गया है। बस इसे बिल्कुल ठंडा हो जाने के बाद ही हमें इसमें मिक्सी के जार में इसको पीसना है। तो मैं इसके मिक्सी में के जार में इसे डाल देती हूँ। तो देखिए अगर आपको फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो अपने फैमिली और फ्रेंड से भी ज़रूर शेयर करें। तो देखिए मैंने ये सारा जार में डाल दिया है। तो मैं इसे अब मैं इसका ढक्कन लगा देती हूँ और मैं इसको पीसती हूँ। तो देखिए मैंने इसको अब पीस लिया है, ये बिल्कुल बारीक तैयार हुआ है। तो देखिए हमारा चाय का मसाला अब ये बिल्कुल रेडी है। अब मैंने ये एयर टाइट जार लिया है कांच का, इसमें मैं ये सारा मसाला डाल दूँगी। तो मैं इसमें ये सारा मसाला डाल देती हूँ। तो हमें ये एयर टाइट जार में ही डाल के रखना है। तो अब हम चाय जो बनाते हैं ना, उसका मैं बताती हूँ आपको किस अकॉर्डिंग आप चाय के मसाले को ऐड करें। चाय का मसाला जैसे मैं आपको बताऊँगी उसी अकॉर्डिंग आप इसमें ऐड करेंगे तो ये बहुत अच्छी चाय बनेगी। तो आप 3 कप के लिए इसमें आप 1/4 चम्मच ऐड करें और ये बिल्कुल लास्ट में ऐड करें। आप चाय में दूध वगैरह डालने के बाद इसे ऐड करें और फिर चाय में हल्का सा एक उबाल दें और फिर चाय को छान लें। और अगर 1 कप बना रहे हैं तो आप उसमें 1 कप में आप 2 चुटकी चाय की मसाला ऐड करें। तो इस अकॉर्डिंग अगर आप चाय का मसाला ऐड करेंगे तो आपकी चाय एकदम मसालेदार और कड़क चाय बनेगी और आप एक बार इसे पी लेंगे तो आपको बार बार इसी तरह की चाय बनाने का मन करेगा। इस तरह का मसाला ही आप यूज करना चाहेंगे। तो फ्रेंड अगर आपको मेरी वीडियो जो पसंद आए तो उसको लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि कैसी लगी और आप भी चाय के मसाले को बना के बताएं कि आपका चाय का मसाला कैसा बना है। शेयर भी ज़रूर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड से। तो मिलते हैं फ्रेंड अगली वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ।